हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बताने वाले हैं कि जो हमारा टैप साउंड है उसको कैसे ऑफ़ कर सकते हैं अपने रेडमी मोबाइल की फ़ोन की सेटिंग पे जाकर। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे पास ये ऑप्शंस आ रहे हैं बहुत सारे। तो इसमें से जो हमारा ऑप्शन है सेटिंग आइकन, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते कुछ हमारी फ़ोन की सेटिंग से जो ओपन हो गई है, तो इस पर क्लिक कर देना हमें। साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे पास ऑप्शन आ रहा है एडिशनल सेटिंग, इस पर क्लिक कर देंगे। तो जो हमारा टैप साउंड है उसको हम ऑफ़ करना चाहते हैं। तो अगर इस पर क्लिक करते हैं तो जो हमारा टैप साउंड है ऑफ़ हो चुका है। देख सकते हैं कोई भी इसमें वाइब्रेशन या कुछ भी नहीं हो रहा है। तो इस बार अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाकर टैप साउंड को हम ऑफ़ कर सकते हैं अपने रेडमी मोबाइल की फ़ोन की सेटिंग पर जाकर। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। और थैंक यू।